दोस्तों, करबला में हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद करने के बाद उन जालिमों में से एक जालिम था कि जिसका नाम खोली बिन यजीद था। वो इमाम हुसैन के सर मुबारक को लेकर अपने घर आया और अपनी बीवी से बोला कि मैं तेरे लिए वो चीज़ लेकर के आया हूँ कि जो तुझको ज़िंदगी भर के लिए मालदार कर देगी। और फिर उस औरत ने पूछा वो क्या चीज़ है, तो खोली बिन यजीद ने जवाब दिया कि मैं तेरे लिए हुसैन इब्न अली का सर लेकर आया हूँ। उस औरत ने कहा कि लानत हो तुझ पर, लोग सोना और चांदी लेकर के आते हैं, तो अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नवासे का मुक़द्दस सर मुबारक मेरे पास लेकर आया है। तू दुनिया की दौलत के चक्कर में इस कदर अंधा हो चुका है कि जिस नबी का तू कलमा पढ़ता है उसी नबी के नवासे को तूने शहीद कर दिया। दौलत के लालच में आकर तूने नवासा रसूल का कत्ल किया है। क़यामत के दिन तू क्या मुँह दिखाएगा। फिर वो औरत कहती है कि मैंने रात भर देखा कि इमाम हुसैन के सर मुबारक के नूर से आसमान तक रोशन है। खोली बिन यजीद ने अपनी बीवी से कहा कि तुम्हारी दुनिया संवर जाएगी। तो उस औरत ने जवाब दिया कि तू ही अपनी दुनिया संवार, खुदा की कसम मैं तेरे साथ हरगिज़ नहीं रहूँगी। इतना कहकर वो औरत वहाँ से चली जाती है। तारीख बताती है दोस्तों कि उस दिन के बाद से खोली की बीवी का पता नहीं चला कि वो कहाँ चली गई। जब आपका सर मुबारक इब्न ज़ियाद खबीस के पास लाया गया तो उसके घर की दीवार से खून बहने लगा। चुनांचे हज़रत इमाम हुसैन का सर मुबारक इब्न ज़ियाद के दरबार में यानी कि गवर्नर हाउस में पेश किया जाता है और सर मुबारक को तख्त पर रख दिया गया। जालिम इब्न ज़ियाद हज़रत इमाम हुसैन के चेहरे मुबारक पर छड़ी रखकर कहता है कि यही वो सर है कि जिससे तुम खिलाफत का दावा कर रहे थे। तो उस वक्त एक सहाबी हज़रत ज़ैद इब्न अरकम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बैठे हुए थे। आप इब्न ज़ियाद की इस गुस्ताखाना हरकत को देखकर खड़े हो गए और फिर फरमाते हैं कि इब्न ज़ियाद इस छड़ी को चेहरे से हटा ले, क्योंकि जिस जगह पर तू छड़ी रख रहा है जालिम उस जगह को मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को चूमते हुए देखा है। ऐ जालिम, तू ये हरकत मत कर, क्योंकि रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजर अस्वद को सिर्फ एक मरतबा चूमा था तो वो काबे शरीफ की दीवार में लगा दिया गया। और तू उस मुक़द्दस चेहरे की बेअदबी कर रहा है कि जब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने मुक़द्दस सीने पर अपने नवासे को सवार करते थे तो उसे बार बार चूमा करते थे और इरशाद फरमाते कि हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। हुसैन का खून मेरा खून है और मेरा खून हुसैन का खून है। मेरी ज़ुबान हुसैन की ज़ुबान है और हुसैन की ज़ुबान मेरी ज़ुबान है। इतने में हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने जवाब देना चाहा कि हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि फूफी जान आप खामोश हो जाएं, इस जालिम खबीस को मैं जवाब दूंगा। इब्न ज़ियाद खबीस कहता है कि तुम्हारे बाप के साथ रब ताला का अगर मामला सही होता तो तुम्हारा बाप इस तरह से ज़िल्लत और रुसवाई क्यों उठा था। इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाते हैं मेरे बाप के लिए ज़िल्लत और रुसवाई नहीं है, ज़िल्लत और रुसवाई तो तेरे लिए है, क्योंकि मेरे बाप के खून से तूने अपने हाथ रंगीन करके अपनी आखिरत को बर्बाद कर लिया है। हज़रत ज़ैनुल आबिदीन ऐसा बयान फरमाते हैं कि इब्न ज़ियाद ये बात सुनकर बिल्कुल खामोश हो जाता है। फिर उसके बाद इब्न ज़ियाद अपने सिपाहियों से कहता है कि जाओ इमाम हुसैन का सर लेकर जाओ और पूरे कूफा की गलियों में घुमाओ ताकि लोगों को ये पता चल जाए कि यजीद के बगावत करने वाले का क्या अंजाम होता है। जब इमाम हुसैन के सर मुबारक को कूफा की गलियों में घुमाया जा रहा था तो वहाँ पर एक शख्स कुरान पाक की तिलावत कर रहा था। जब वो शख्स सूरह कैफ की उस आयत करीमा पर पहुँचा कि जहाँ पर कैफ और रकीम का जिक्र है तो इमाम हुसैन के सर मुबारक से आवाज़ आती है कि कुरान पाक की तिलावत करने वाले असहाब कैफ से ज़्यादा अजीब है मेरा कत्ल करना और मेरे सर को इस तरह से मेज़े पर रखकर घुमाना। अल्लाहु अकबर। यजीद डूब गया शाम के अंधेरों में, हुसैन चमके दुनिया में रोशनी की तरह। फ़िलहाल दोस्तों आज की वीडियो यहीं पर पूरी होती है। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके।